अस्सलाम वालेकुम तो मेरी प्यारी ऑडियंस कैसी है उम्मीद है खैरियत से होंगे तो पहले मैंने एक व्लाग बनाया दरिया रावी पर जिसके अंदर मैंने आपको दिखाया था कि वहाँ पे पानी की क्या सूरत हाल है आजकल बारिशों का सिलसिला जारी है तो इसीलिए हम वहाँ की सूरत हाल देखते हैं कि वहाँ पे कितना पानी है हमें कोई खतरा है कि नहीं है तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक किया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें बहुत शुक्रिया अभी मैं और अवैस निकलने लगे हैं दरिया रावी पर आड़ा तुला बंद पर तो चलें चलते हैं ये देखें व्यूअर्स इधर हमारे यहाँ लोगों ने कई लोगों ने ट्रॉली के ऊपर प्लेट्स फिक्स की हुई हैं यानी कि वो अगर उन्होंने ट्यूबवेल चलाना होता है तो वो ये ट्रॉली को ट्रैक्टर के साथ ले कर इधर आ जाते हैं बाहर और जब घर में ले कर जानी होती हैं तो घर भी यही ले कर जा सकते हैं इस तरह की प्लेट्स से ये दोनों काम ले रहे हैं ट्यूबवेल भी चला रहे हैं और घर की ही जो है सोलर वो भी चला रहे हैं हमारे पंजाबियों का कैसा जुगाड़ तो हम लोग आड़ा तुला गाँव में पहुँच गए हैं इधर एक दरिया रावी का बांध बनाया गया है जो आपको दिखाएंगे अभी थोड़ी देर तक तो ये देखें कितना रास्ता खराब है आप लोगों के लिए हम लोग इतना दूर से सफ़र करके आए हैं कि आपको दिखाएं कि दरिया की क्या सूरत हाल है किसी ने अगर इधर आना हो तो आड़ा तुला गाँव में आके तो ये जो है बोर्ड तो का दरख्त है बड़ा यहाँ से आपने राइट टर्न ले लेना है तो ये सीधा जाएगा बांध के ऊपर टटल इधर रोड पर आया है. उसने तो अंदर कर लिया ये देखें व्यूअर ये बांध बनाया गया है अभी मैं आपको आगे लेके चलता हूँ तो ये काफ़ी आगे ये देखें दरिया का पानी यहाँ तक पहुँचाया है इधर भी और वो दूसरी साइड पर भी तो ये बांध बनाया गया है देखिए व्यवर्ड बहुत ही प्यारी लुक है चेक करें जरा बहुत खूबसूरत है यहाँ पे खाने पीने के लिए कोई चीज नहीं होती और तो लोगों की फसलें और वो देखिए ट्यूबवेल अंदर डूबा हुआ है दरिया यहाँ से काफी आगे है लेकिन देखिए के पानी कहाँ तक पहुँचा है बहुत ही प्यारा सीन है मज़ा आ गया फसलें काश्त कर रहे हैं ये सारी फसलें जो है ये समझ लें कि दरिया के बेट के अंदर ही आती हैं अगर किसी भी वजह से ज़्यादा पानी अगर आ गया तो यहाँ पे भी पानी आ जाएगा वो देखें ज़रा व्यूअर्स दरिया का पानी आपको नज़र आ रहा होगा आगे से सारी लोगों की फसलें थी यहाँ पे जहाँ पे पानी आया हुआ है हालांकि दरिया का जो मेन गेट है वो बहुत काफ़ी आगे है यहाँ से वो यहाँ से तकरीबन तीन चार किलोमीटर आपको नज़र आ रहा होगा वो आगे तक पानी खड़ा है ये यह देखें यहाँ पे विजिटर आए हुए हैं विजिट करने के लिए एक गाड़ी ये खड़ी है और एक वो आल्टो खड़ी है काफ़ी लोग इधर आए हुए हैं आज तो बहुत कम है लोग कभी कभार इधर बहुत ज़्यादा होते हैं लोग इस रोड से हम लोग आए हैं व्यूवर्स और ये देखें अभी आपको कंप्लीट इसका Eu vou mostrar para Yampe. ये वैस कैसा लगा आपको यहाँ पे आके ये व्यूवर्स दरिया का मेन बेट है हम फुल जहाँ तक बांध आ सकता था ये देखें हम वहाँ तक खड़े हैं और बाकी आगे इससे आगे जा ही नहीं सकते क्योंकि यहाँ से काफ़ी नीचे गहरी जगह तो उतरना बहुत मुश्किल है अगर उतरेंगे तो गिर जाएंगे तो ये जो आपको सामने नज़र आ रहा है ये दरिया रावी का मेन बेट है ये लाहौर वाली साइड से आ रहा है दरिया रावी पहले भी मैंने जैसे कि एक वीडियो बनाई है कि इस दरिया का कोई पता ही नहीं चलता कि ये देखें कि वो दरिया का जो मेन बेट है वो आप आगे सामने नज़र आ रहा होगा आपको और ये देखें लोगों की फ़सलें यहाँ पे पानी इधर भी आया हुआ है यहाँ पे काफ़ी लोग आते हैं सैर करने के लिए तो आज इतने कुछ ज़्यादा नहीं है लेकिन फिर भी कुछ लोग हैं जो इधर सैर व तफरी तो के लिए आए हुए हैं और मैं और अवैस भी आए हैं इधर सैर करने के लिए और स्पेशली आप लोगों को ये बांध दिखाने के लिए दरिया राबी का यहाँ का जो व्यू है वो बहुत प्यारा है आप देख रहे हैं हम बहुत काफ़ी हाइट पे हैं तकरीबन 30-40 फीट तो होगा ये सतह ज़मीन से ये तो व्यूअर्स अभी हम लोग जा रहे हैं वापस अपने घर तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर दें और दूसरे लोगों के साथ शेयर कर दें और कमेंट में लाजमी बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा इंशाल्लाह हम मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़